हेलो दोस्तों, स्वागत है एक नई वीडियो में। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में बात करेंगे कि आपका जो मोबाइल है दोस्तों, बहुत ही आपका स्पीकर उसमें स्लो आवाज़ निकाल रहा है। आप कुछ भी किसी के पास कॉल कर रहे हैं या कुछ भी सॉन्ग या मूवी देख रहे हैं तो आपका जो स्पीकर है वो सही तरीके से आवाज़ नहीं निकाल रहा है। तो ऐसे में आप लोग क्या करते हैं, मार्केट में ले जाते हैं किसी सर्विस वाले के पास, अपना जो स्पीकर उसको चेंज करा लेते हैं। आपके फालतू पैसे चले जाते हैं। लेकिन आपका जो मोबाइल है, यही आपका जो स्पीकर है मोबाइल के अंदर, यही आपका सही हो जाएगा दोस्तों। जो मैं सेटिंग बताऊंगा वो अगर आप लोग सेटिंग कर लोगे तो दोस्तों आपका मोबाइल कभी भी स्पीकर धीमी आवाज़ नहीं निकालेगा। अगर आपका धीमी आवाज़ निकाल रहा तो बिल्कुल डीजे जैसा बाजेगा। तो दोस्तों वीडियो को कंटिन्यू देखना है। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, सबसे पहले आप लोगों को कोई भी क्रोम आप लोगों को ओपन करना है, कोई भी ब्राउज़र आपको ओपन करना है तो गूगल पे आपको चले जाना है। तो यहाँ पे अपना हम गूगल को ओपन करेंगे। यहाँ पे आपको लिखना है सर्च में फिक्स माई स्पीकर। तो मैंने यहाँ पे लिख दिया। अब दोस्तों इस पर लिखने के बाद आपको पहली जो सेटिंग है, आपको यही को एप्लीकेशन को आपको ओपन करना है। ठीक है, इसी साइट को ओपन करेंगे तो दोस्तों यहाँ पे आपको इस तरीके से ऑप्शन देखने को मिल रहा है। अब आपका जो वॉल्यूम है इसको आप लोगों को फुल कर लेना है और फुल करने के बाद आपको एक बार इस पर क्लिक कर देना है और 1 मिनट तक आपको इसको बाजने देना है। ऐसे में दोस्तों जो भी हमारा स्पीकर पे गर्दा धूल या पानी कचरा गया होगा वो क्लीन हो जाएगा। ठीक है, तो पहले आपको ये करना है। उसके बाद आपको दूसरे नंबर पे आपको क्या करना है, अब आपको यहाँ पे क्या अपने मोबाइल की सेटिंग में जाना है। तो सेटिंग में जाने के बाद आपको सेटिंग को ओपन करना है। यहाँ पे आपको सारी सेटिंग देखकर जाना है, नहीं तो आपका मोबाइल का जो आवाज़ है वो सही नहीं होगा। ठीक है, तो नीचे स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पे आपको आ जाना है एडिशनल सेटिंग में। तो एडिशनल सेटिंग को ओपन करना है, इस पर क्लिक करेंगे दोस्तों। यहाँ पे मिलेगा आपको एक्सेसिबिलिटी का ऑप्शन, इस पर क्लिक कर देना है। अब जैसे इस पर क्लिक करेंगे तो दोस्तों आपको यहाँ पे मिलेगा हेयरिंग का ऑप्शन, इस पर क्लिक करना है। इसके अंदर आपको एक मिलेगा मोनो ऑडियो। तो दोस्तों ये हमारा बंद रहता है, तो आपको इसको ऑन करके रखना है ताकि आपका जो ऑडियो है वो सही तरीके से आपको आवाज़ दे सके। ठीक है, तो दूसरी सेटिंग आपको ये करना है। अब तीसरे नंबर की सेटिंग करने के लिए आपको एक छोटा सा काम करना होगा। बहुत कम एमबी का एक एप्लीकेशन है, इसको आपको डाउनलोड करना पड़ेगा। ये एप्लीकेशन कहाँ से मिलेगी, कैसे डाउनलोड करना, इसी वीडियो में हम बताएंगे। लेकिन आपको इसको सबसे पहले आप जानकारी लेना है कि इसको आप लोग इस्तेमाल कैसे करेंगे। तो दोस्तों आपको यहाँ पे जाना है, आपको सेटिंग का ऑप्शन मिल रहा है, इसको ओपन करना है। तो यहाँ पे सेटिंग का ऑप्शन मिल जाएगा, आपको सेटिंग के अंदर जाना है। और यहाँ पे अगर आप लोगों को 2 टिक हैं, आप लोगों को ये दोनों टिक अगर आप लोगों के में लगे हैं तो आपको यहाँ पे टिक नहीं लगाना है। अगर आपको इनमें नहीं लगे हैं तो आपको इनको लगा लेना है। उसके बाद बैक होना है। आपको यहाँ पे वॉल्यूम वाली जो लेयर है आपको इसको फुल कर लेना है। अब दोस्तों यहाँ पे आपको मिलेगा बूस्ट का नीचे वाला। अब ये नीचे वाला क्या काम करेगा, इसको आप लोगों को सबसे पहले आप लोगों को लेकर जाना है। यहाँ पे आपको 40% पे आपको ले लेना है। ठीक है, यहाँ पे 40% पे करने के बाद आपको चेक करना है कि आपका स्पीकर की आवाज़ बढ़ी है या नहीं है। अगर आपकी इतने में आपका जो स्पीकर है बूस्ट हो गया, आवाज़ सही तरीके से निकालना शुरू कर दिया, तो दोस्तों आप लोगों का ये इतने पर ही रख देना है। उसके बाद अगर आपको अभी धीमी लग रही है तो दोस्तों इसको बढ़ा लेना है, आपको 50% पे कर लेना है। ठीक है, अगर आप लोगों को 50% पर भी सही नहीं हो रहा तो आपको इसको फुल कर लेना है, 60% पर कर लेना है। ठीक है, अब आपको उम्मीद करता हूं कि आप लोगों को यहाँ पे 60% करने का चांस रहता है। ठीक है, इतना करोगे तो उसके बाद आप लोगों का जो माइक है, आपका स्पीकर है दोस्तों, बिल्कुल नए मोबाइल के जैसा आवाज़ निकालेगा। तो दोस्तों ये वीडियो अगर आप लोगों को पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करना, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के पास शेयर कर देना। धन्यवाद।